नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज मैं आपको 20,000 रुपये के कंप्यूटर के कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले कंपोनेंट है हम लोग का इंटेल का पेंटियम का G4560। ये एक नए सीपीयू में से एक है। इंटेल का 7th Gen सीपीयू है, मतलब केबी लेक आर्किटेक्चर का पे बेस्ड का सीपीयू है। ये LGA 1151 का सॉकेट है। इसमें 3 MB की कैश रहेगी और 3.5 GHz की क्लॉक स्पीड रहेगी इसकी। ये लगभग 4,500 रुपये का है mdcomputers.in पे। इस साइट पे आपको कंप्यूटर कंपोनेंट बहुत सस्ते मिल जाते हैं। इस CPU प्रोसेसर के बारे में थोड़ा और बात करें तो ये Q1 में ही लॉन्च हो गया था, मतलब Q1 of 2017, मतलब पहले 3 महीने 2017 के में लॉन्च हो गया था। ये 2 कोर 4 थ्रेड का सीपीयू है, मतलब इसमें आपको हाइपर थ्रेडिंग की टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। 54 वॉट की इसकी टीडीपी है, मतलब 54 वॉट कंज्यूम कर सकता है। इसमें 610 इंटेल एचडी ग्राफिक लगा होता है। ग्राफिक कार्ड की बेस फ्रीक्वेंसी मतलब कम से भी कम पे क्लॉक स्पीड पे 350 मेगाहर्ट्ज पे जा सकता है और हाईएस्ट पे 1.505 गीगाहर्ट्ज तक जा सकता है। ये 4K 60 हर्ट्ज पे सपोर्ट करता है, मतलब अगर आप ये सीपीयू लगाएंगे तब आप जाके 4K पे वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैक्सिमम 16 लेन सपोर्ट करता है PCI एक्सप्रेस की। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले कंपोनेंट पे, जो कि हम लोग की रैम 4 GB की एक स्टिक रहेगी। कोर्से वेंजेंस की रैम है LPX सीरीज की। ये बहुत ही बढ़िया रैम है, DDR4 रैम है 2400 मेगाहर्ट्ज की। ये इसका प्राइस समय कम हो रखा है 4,150 रुपये हो रखा है। बहुत बढ़िया रैम है, मेरी रिकमेंडेशन है आप यही लीजिएगा। ये कोर्सेयर की रैम है, कोर्सेयर बहुत बढ़िया कंपनी है। वैसे मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप चाहें तो आप अपने आसपास के घर के मार्केट से भी सारे कंपोनेंट ले सकते हैं। हो सकता है आपको वहाँ सस्ता मिले, तो मैं बिल्कुल रिकमेंड करूँगा अगर कोई कंपोनेंट ना मिले तो अपने हिसाब से चेक करके कोई दूसरा कंपोनेंट ले लें। मतलब रैम में आप चेंज कर सकते हैं, थोड़ा मदरबोर्ड में आप चेंज कर सकते हैं और आप केस दूसरा कोई ले सकते हैं। बाकी चीज़ें मेरी रिकमेंडेशन है कि जो मैं बता रहा हूँ, प्रोसेसर, पावर सप्लाई और हार्ड ड्राइव, यही तीनों लेने की कोशिश कीजिएगा। ये रैम आपकी बहुत तेज़ रैम है। मेरे कंप्यूटर में इसी की 8 GB की स्टिक लगी, बहुत बढ़िया रैम है। चलिए बढ़ते हम लोग अपने अगले कंपोनेंट पे, जो कि हम लोग का मदरबोर्ड है हम लोग का गीगाबाइट का GA B250M DV2। ये इंटेल का LG 1151 सपोर्ट करता है, जो कि हम लोग का प्रोसेसर भी है। 6 और 7 जेन का कोर सीरीज सपोर्ट करता है, हम लोग का प्रोसेसर 7 जेन का है। और 32 GB की रैम तक आप DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज की लगा सकते हैं। इसकी प्राइस है लगभग 5,000। और इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं रैम के 2 स्लॉट है। मैंने रैम की एक स्टिक इसलिए ली है कि अगर आप फ्यूचर में पैसा लगा के अपग्रेड करना चाहें तो एक और रैम की स्टिक लगा सकते हैं। इसमें मैं इस बिल्ड में GPU नहीं लिया हूँ, क्योंकि तब हम लोग का बजट 25,000 के ऊपर हो जा रहा था अच्छा GPU लेने में। लेकिन अगर आप पैसे लगा के कभी इसमें GPU लगाना चाहें तो बहुत बढ़िया बात है। GTX 10 सीरीज का अगर आप ग्राफिक कार्ड लगाए तो PCI एक्सप्रेस 16 लेन का एक स्लॉट अवेलेबल है। चलिए मैं बात करता हूँ इसके बारे में थोड़ा बहुत और। इसमें जैसे कि बोला 32 GB तक की रैम सपोर्ट करता है, B250 का आर्किटेक्चर है। इस मदरबोर्ड में 6 SATA GB/s वाले 6 कनेक्टर हैं। 2 PCI Express 1 स्लॉट है और एक PCI Express 16 स्लॉट। PCI Express 16 पे ग्राफिक कार्ड लगते हैं, Express 1 पे नेटवर्क कार्ड या वीडियो कैप्चर कार्ड लग सकते हैं या ऑडियो कार्ड भी लग सकते हैं। ये हम लोग के इंटरनल आया, मतलब कौन कौन से कनेक्टर्स रहेंगे। इसमें CPU का फैन हेडर एक है, मतलब CPU की कूलिंग सिस्टम का एक ही 4 पिन वाला फैन हेडर है और एक सिस्टम का फैन हेडर लगा सकते हैं हम। इसमें पीछे के पैनल में आपको एक PS2 वाले कीबोर्ड का एक स्लॉट मिल जाएगा। एक PS2 वाले वैसे गोल वाले का माउस वाला मिल जाएगा।
डीसब का पोर्ट, डीसब से मॉनिटर को कनेक्ट करने का एक मिलेगा, मॉनिटर को डीवीआईडी से कनेक्ट करने का एक मिलेगा, 3.1 यूएसबी 3.1 जेन 1 यूएसबी पोर्ट आपको 4 मिलेंगे, और 2.0 1.1 के पोर्ट आपको 2 मिलेंगे, 3 ऑडियो जैक्स मिलेंगे और RJ45 का एक पोर्ट मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले कंपोनेंट पे, जो कि हम लोग की पावर सप्लाई, कोर्सेर का VS450। ये इस समय इस साइड पे कुल 2300 का है, तो ये बहुत बढ़िया पावर सप्लाई है, आप ये ज़रूर लीजिए। ये 450 वॉट की पावर सप्लाई है। हम लोग का कंप्यूटर, मतलब ये बिल जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये बहुत ज़्यादा 200 वॉट या 150 वॉट ले लेगा, ज़्यादा ये उससे ज़्यादा पावर कंजप्शन नहीं रहेगी। फिर भी आपके पास 300 वॉट इसलिए मैं एक्स्ट्रा कर रहा हूँ, क्योंकि आप अगर फ्यूचर में GPU लगाना चाहे, फ्यूचर में CPU अपग्रेड करना चाहे, रैम बढ़ाना चाहे, तो आपके पास पावर एक्स्ट्रा रहे, आपके पास ये ऑप्शन रहे। ये इसकी एनर्जी कंजप्शन इसकी मतलब कम रहती है, और ये बहुत अच्छी एफिशिएंसी वाला, कम दाम में अच्छी कंपनी का कोर्सेर कंपनी का पावर सप्लाई है। ये 3 साल की वारंटी के साथ आता है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले कंपोनेंट पे, जो कि हम लोग की हार्ड ड्राइव। अगर आप कोई भी कंप्यूटर लें और ये हार्ड ड्राइव ना इंक्लूड करें, तो मेरे हिसाब से वो कंप्यूटर, अगर उसमें ज़्यादा स्पेस नहीं करनी है, तो वो कंप्यूटर बेकार है। ये हार्ड ड्राइव बेस्ट हार्ड ड्राइव है। प्राइस रेंज कम होने के हिसाब से भी ये हार्ड ड्राइव 1 टेराबाइट में मेरे हिसाब से वन ऑफ द बेस्ट हार्ड ड्राइव है। 7200 रोटेशन पर मिनट की इसकी स्पीड है, 64 MB की कैश है, और ये 1 टेराबाइट की स्पेस है। इसमें वेस्टर्न डिजिटल कंपनी की बहुत बढ़िया वाली ड्राइव है ये। इसको साटा, ये 3.5 इंच की फॉर्म फैक्टर रहेगा, इसका मतलब 3.5 इंच का इसमें 1 बेग का यूज़ करेगी ये, और 6 गीगाबिट्स पर सेकेंड वाले एक साटा केबल का ये यूज़ करेगी। इसकी रीड और राइट स्पीड 100 या 150 MB के आसपास पहुंच जाती है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने पीसी बिल्ड के आखिरी कंपोनेंट पे, जो कि है हम लोग का केस। कूलर मास्टर का मिड टावर कैबिनेट ATX फॉर्म फैक्टर का हम लोग का मदरबोर्ड है माइक्रो ATX, जिसके साथ एक नॉर्टन इंटरनेट सिक्योरिटी सॉफ्टवेयर भी फ्री मिलता है। ये ATX और माइक्रो ATX को सपोर्ट करता है। सिर्फ हम लोग का बजट था कम, इसी और क्या कहते हैं, हम लोग ऑफिस के यूज़ के लिए मुझे बनाना था ये बिल्ड, इसलिए मैंने एकदम क्लासिकल नॉर्मल डिज़ाइन वाला एक केस सिलेक्ट किया है, जिसमें साइड पैनल ट्रांसपेरेंट ना हो, कि एकदम नॉर्मल सा PC लगे, जिसमें पावर अच्छी खासी पावर का हो। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी जगह है, इसमें 3 CD के बेस दिख रहे हैं, 5.25, मतलब इसमें 3 डिस्क राइटर आप लगा सकते हैं। इसमें आप 7 हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, 7 या 6। एक तो एक्सपोज्ड है, 6 हिडन है। इसमें आपको थोड़ा फ्रंट आया के बारे में और बाकी चीज़, जैसे कि बोला 3 CDs के बे हैं और 7 हार्ड ड्राइव के बे हैं। इसमें एक्सपेंशन स्लॉट भी आपको 7 मिल जाएंगे, मतलब 7 ग्राफिक कार्ड वाले स्लॉट्स या फिर नेटवर्क कार्ड वाले स्लॉट आपको मिल जाएंगे। साइड पैनल इसका नॉन ट्रांसपेरेंट है, इसका कलर ब्लैक है, और इसमें 3 फैन तक लगा सकते हैं। 3 फैन, एक सामने लगा सकते हैं 120 मिलीमीटर का एक फैन, पीछे लगा सकते हैं, लगा होता है एक 120 मिलीमीटर का पहले से लगा होता है, तो हमारे पास हमारे मदरबोर्ड में उसके जगह, अगर आपको इसमें बाद में फ़ैन लगा तो आपको Molex 2 3-पिन फ़ैन अडेप्टर लेना पड़ेगा, जैसे कि मैंने लिया था। ये 2 साल की वारंटी के साथ आता है। इसमें VGA कार्ड 283 मिलीमीटर तक का लग सकता है, और CPU का कूलर फ़ैन 158 मिलीमीटर तक का लग सकता है। इसमें साइड में आप भी ये 3 डायमेंशन है उनके फ़ैन लगा सकते हैं। तो चलिए हम लोग का PC बिल्ड हो गया कंप्लीट। ये आपका पड़ेगा आई थिंक 21,340 रुपीज़ का। मैं प्राइस कैलकुलेट करते हुए चल रहा था, 21,340। जैसा कि मैंने कहा था 21,340 रुपीज़ की प्राइस इसकी पड़ रही है, डिलीवरी और टैक्सेस एक्सक्लूडेड। डिलीवरी और टैक्स का करना है, आप अपना रीजन और कंट्री सिलेक्ट कर सकते हैं।
आपको अगर कूपन कोड कहीं साइट से या ऑनलाइन मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, आपको पैसा कम पड़ेगा। मेरी फिर भी रिकमेंडेशन है कि आप एक बार अपने मार्केट में चेक कर लीजिए इसको खरीदने से पहले, हो सकता है आपके मार्केट में सस्ता मिल जाए। अगर आपको ये कंप्यूटर के साथ बाकी कंपोनेंट भी चाहिए तो आपको अपना बजट बढ़ा के लोएस्ट से लोएस्ट मैंने चेक किए थे प्राइस सबके, तो तब भी आपको अपना बजट बढ़ा के 28,000 के आसपास करना पड़ेगा। 4,000 का एक बढ़िया सा आपको मॉनिटर मिल जाएगा, LG 16M38IB, जो कि 16 इंच का मॉनिटर है, 5 सेकंड की रिस्पॉन्स टाइम है जिसकी, और HDTN पैनल है, इसमें 16 मिलियन कलर तक सपोर्ट करता है। और ये आपके कंप्यूटर के लिए बढ़िया सा इसका बैकग्राउंड पीछे देख सकते हैं कि VDI पोर्ट वगैरह रहेगा, तो ये आपके मदरबोर्ड में कंपैटिबल है। आपको UPS लेना है, नेट पे सर्च कर लीजिएगा, आपको जो सस्ता मिल जाए। मैंने कि चेक किया तो ये अच्छा वाला एक जेब्रॉनिक्स का ZEB U725 2013 रुपीज़ का है। और अगर आपको कीबोर्ड और माउस लेना है तो आप सस्ते सस्ता, लेकिन मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप अमेज़ॉन बेसिक्स का वायर्ड कीबोर्ड और माउस लीजिए, जो कि पड़ेगा आपको 800 का इस समय। तो ये आपका कंप्यूटर हो गया तैयार। अगर आपको पूरा बिल लेना है सब कुछ इंक्लूडेड तो आपको खर्च करना पड़ेगा 28,000 रुपये, नहीं तो आपका 21,000 रुपये में, अगर आपके पास बाकी चीज़ ऑलरेडी है तो 21,000 रुपये में आपके पास एक बहुत बढ़िया कंप्यूटर तैयार हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, अगली वीडियो रहेगी 35,000 रुपये की गेमिंग बिल्ड पे, मिलेंगे कल। और मैंने जो वो कहा था कि रोज़ 2 वीडियो बनाऊंगा वो नहीं हो पाएगा, तो रोज़ 1 वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत।